हेलो टू माय सब्सक्राइबर एंड वेलकम टू माय न्यू सब्सक्राइबर। मैं फिर से आ गया हूँ एक नई रेसिपी लेके, जिसका नाम है हैदराबादी मटन कोफ्ता करी, जिसके साथ मैं सर्व करूँगा बगारा राइस। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए देखते हैं कि सामग्री जो हम इस्तेमाल करने वाले इस डिश में। पहले जाते हैं कोफ्ते के तरफ। कोफ्ते में हम यूज़ करेंगे 1 पाव मटन कीमा जो बहुत बारीक किया हुआ है, उसके साथ दलिया का पाउडर, उसके साथ हम प्याज, मिर्ची और पुदीने को सौटे करके उसका पेस्ट करेंगे, और सूखा कोबरा और खसखस को सौटे करके उसका पेस्ट करेंगे। साथ ही इसमें पड़ेगा जिंजर गार्लिक पेस्ट और मसाले। चलिए अब देखते हैं कि करी के लिए क्या सामग्रियाँ इस्तेमाल होंगी। प्याज और पुदीना मिर्ची का जो पेस्ट हम सौटे करके करेंगे, आधा कोफ्ते में डाल के बाकी आधा हम करी के लिए उसे सेव करेंगे। वैसे ही खोबरा और खसखस का जो पेस्ट होगा वो भी हम आधा कोफ्ते में डालने के बाद आधा करी के लिए इस्तेमाल करेंगे। बाद में हम जिंजर गार्लिक पेस्ट और खड़े मसाले और मिर्ची पाउडर, हल्दी और गरम मसाला इस्तेमाल करेंगे अपने करी में। बगारा राइस में हम इस्तेमाल करेंगे बासमती राइस, जिसको हमने कम से कम आधे घंटे के लिए भिगा के रखा है। उसके साथ ही हम यूज़ करेंगे लच्छा प्याज और स्लीट ग्रीन चिली, साथ ही साथ खड़े गरम मसाले और जिंजर गार्लिक पेस्ट। तो चलिए अब बढ़ते हैं हमारे डिश को बनाने की तरफ। सबसे पहले हम पैन में तेल डाल के हमारा प्याज, पुदीना और ग्रीन चिली को सौटे करेंगे जब तक वो ब्राउन ना हो जाए। तो मैंने ऑनियन, मिर्ची और मिंट का पेस्ट कर लिया है। अब मैं इसे पेस्ट करूँगा मिक्सर में। तो चलिए अब हम सौटे करेंगे अपना खोबरा और खसखस। इसे भी हमें गोल्डन ब्राउन करना है, फिर इसका भी हम पेस्ट करेंगे। खोबरा और खसखस को सौटे करने के बाद इसका जो पेस्ट होगा वो हमें कुछ इस प्रकार दिखेगा। अब हम बढ़ते हैं हमारे मटन कोफ्ता की तरफ। उसके लिए हम लेंगे एक बॉल में लगभग 1 पाव के करीब मटन कीमा, जिसको मैंने बहुत बारीकी से पीसा है। उसके बाद हम इसमें डालेंगे खोबरा और खसखस का पेस्ट। हमें ध्यान रखना है कि आधा हम अपने करी के लिए इसे बचा के रखें। करीबन 2 चम्मच हम इसमें डालेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे हमारा प्याज, पुदीना और मिर्ची का पेस्ट। इसे भी हमें हमारे करी के लिए बचा के रखना है, तो इसे भी आप लगभग 2 चम्मच के आसपास डालिए। फिर 1 चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट डालिए। एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, 1 बड़ा चम्मच गरम मसाला पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालिए। पहले आप इन सब मसालों को मिला दीजिए और फिर इसे बाइंड करने के लिए इसमें दलिया पाउडर डालिए। अब इसमें इसे बाइंड करने के लिए थोड़ा थोड़ा दलिया पाउडर डाल दीजिए। इतना डालिए कि ये एक कंसिस्टेंसी में आ जाए, और जब इसे आप शैलो फ्राई करें तो ये टूटे ना। दलिया पाउडर का मैं आपको कोई अनुमान नहीं बता पाऊँगा। इसे आप जब तक डालिए जब तक आपको लगे कि ये एक कंसिस्टेंसी पे ना आ गया हो, ताकि जब इसे आप फ्राई कीजिए टूटे ना। अगर आपका मिक्सचर अगर गीला होगा तो तेल में डालने के बाद ये टूट सकता है। तो हमें इतना दलिया पाउडर डालना है कि ये पकड़ ले पूरे मसाले को, पूरे मीट को पकड़ ले, और जब हमें इसे शैलो फ्राई करें तो ये अपना जो शेप है उसे बरकरार रखें।
तो आप देख सकते हैं मैं अभी अपने मीट को मिक्सचर को जो है उसे मैं टैप कर रहा हूँ ताकि इसके अंदर का जितना हवा है वो बाहर निकल जाए और ये जब शैलो फ्राई हो तो ये एक अच्छा हार्ड इसमें हो ताकि ये टूटे ना। तो जब आपका कोफ्ते का जो मैरिनेशन है वो बिल्कुल अच्छे से गूंद जाए या मिक्स हो जाए तो आप इसके गोले बना दीजिए एक प्रकार के, और इसके बाद हम इसे शैलो फ्राई करेंगे। तो गोले कुछ इस तरह के बनेंगे। ऐसे ही आप अपने आपके घर में कितने गेस्ट आए या कितने लोग खाने वाले हो उसके अनुसार आप अपने मिक्सचर के गोले बना दीजिए। अगर आपके पास ये मिक्सचर है जो बच भी जाता है तो आप इसके साथ बर्गर भी बना सकते हैं या फिर इसे आप नए डिशेस में भी यूज़ कर सकते हैं जिससे ये एक इंडियन फ्लेवर्स दे सकता है उस चीज़ को। सो एक बार आपके मटन कोफ्ता के बॉल जब हो जाए तो इसे आप कम से कम आधे घंटे के लिए फ्रिज में रखिए ताकि जब आप इसे शैलो फ्राई करें तो आपको आसानी हो। अदरवाइज़ अगर आप इसे तुरंत शैलो फ्राई करेंगे तो ये टूट भी सकते हैं। तो चलिए अब हम सॉटे करते हैं, शैलो फ्राई करते हैं हमारे कोफ्ता को। मैंने अपना जो तेल है उसे प्रीहीट कर लिया है। अब मैं इसमें एक एक करके अपना कोफ्ता डालूँगा। ध्यान रखिए जब आप अपने कोफ्ते को तेल में डाल रहे हैं तो ज़्यादा गर्म भी ना हो और ज़्यादा ठंडा भी ना हो। अगर वो गर्म रहेगा तो वो जल्दी से ब्राउन हो जाएगा पर अंदर का जो रहेगा वो कच्चा रहेगा, और अगर ठंडा रहेगा तो चांसेस हो सकते हैं कि जो आपके कोफ्ता है वो टूट जाए। तो आप अभी देख सकते हैं कि जो कोफ्ते का कलर है वो गोल्डन ब्राउन में आने लग गया है। जब ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो जाए तो इसे हम निकाल देंगे और ऑयल अब्जॉर्बर पेपर पे इसे हम डाल देंगे ताकि जो इसका ऑयल एक्सेस ऑयल है वो पूरा ड्रेन्ड हो जाए। तो अब हम इसे जो है अपने निकाल लेंगे और फिर हम अपनी करी की तैयारी स्टार्ट करेंगे। शुरू करते हैं हम अपना करी बनाने का। तो आप जो ऑयल में आपने अपने कोफ्ते को शैलो फ्राई किया है उसी ऑयल को आप यूज़ कीजिए ताकि ऑयल का वेस्टेज ना हो, प्लस जो फ्लेवर्स जो कोफ्ते के फ्लेवर वो ऑयल में है वो आपके करी में भी आ जाए। फिर इसमें आप जीरा डालिए, 2 इलायची, 4 काली मिर्ची और 1 तेज पत्ता। तो जब आपके जो खड़े मसाले वो अच्छी तरह से भून जाए तब इसमें आप अपना प्याज, पुदीना और मिर्ची का जो पेस्ट था वो डालिए और उसके बाद 1 चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट डालिए। तो जब आपका जो जिंजर गार्लिक पेस्ट का जो रॉनेस है वो जब निकल जाए तो आप इसमें अपने मसाले डाल दीजिए। करीबन 1 चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच हल्दी, 1 बड़ा चम्मच गरम मसाला पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। अब सब मसाले डालने के बाद इसमें आप जो खोबरा और खसखस का जो पेस्ट था वो डालिए और इसे अच्छे से स्टर कर दीजिए। अब इसके जो मसाले हैं वो पकने का हमें वेट करना है। खोबरा खसखस पेस्ट डालने के बाद हमें वेट करना है जो इसका तेल है वो ऊपर आ जाए। जब इसके मसाले पक जाते हैं, जो कोई भी ग्रेवी हो वो जब तेल छोड़ता है तब समझ जाइए कि जो आपका ग्रेवी है या आपका जो मसाला है वो अच्छी तरह से भून चुका है, और उससे फिर कंसिस्टेंसी को सेट करने के लिए आप इसमें पानी डाल सकते हैं। आप देख सकते हैं अब जो मेरे मसाले हैं उसका जो तेल है वो ऊपर आ चुका है। तो मैं अब ये पॉइंट में इसमें पानी डाल के फिर कंसिस्टेंसी सेट करूँगा। इसमें थोड़ा सा और पानी, इतना पानी डालिए कि जो इसकी कंसिस्टेंसी है वो अच्छी तरह से सेट हो जाए, और फिर इसमें हमारे कोफ्ता डाल के इसका ग्रेवी का पकने का वेट करेंगे। अब ये पॉइंट में हम हमारा कोफ्ता भी डाल देंगे ताकि जो ग्रेवी का जो भी फ्लेवर है वो कोफ्ता भी अपने आप में सोख ले।
सो आप ध्यान रखिए कि जो आप अपना ग्रेवी है उसे टेस्ट भी कर लीजिए, क्योंकि इसमें अगर कुछ मसाले कम ज़्यादा हो तो आप इसे रेक्टिफाई कर लीजिए उसी वक्त। चलिए, अब हमारा जो कोफ्ता है वो धीमे आंच में पक रहा है, तब तक हम हमारे चावल के रेसिपी में बढ़ते हैं। सबसे पहले एक पैन में ऑयल लीजिए और इसे हीट कीजिए। ऑयल के हीट होने के बाद इसमें हम खड़े मसाले डालेंगे। थोड़ा जीरा, 4 काली मिर्ची, 2 इलायची और 1 तेज़पत्ता। खड़े मसाले भून जाए, इसमें आप प्याज डालिए। प्याज और जो स्लिट चिलीज है वो डालिए। जब तक हमारा राइस भी पक रहा है, साथ ही साथ मैंने धीमे आंच में मेरा कोफ्ता भी रखा है, तो जो उसके मसाले वो अच्छी तरीके से भूंजते रहे और राइस और कोफ्ते को जब हम सर्व करें दोनों बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल हो। तो इस वक्त जो मेरे कोफ्ते वो धीमे आंच में भूंज रहे हैं। जब हमारा जो प्याज है वो जब अच्छी तरह से भून जाए तो उसमें हम 1 चम्मच जिंजर गार्लिक पेस्ट डालेंगे। तो प्याज के कैरमलाइज होने के बाद आप इसमें आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालिए। फिर इसमें आप पानी डाल दीजिए। तो जब आपका जो पानी है वो खोलने लग जाए या बॉईल होने लग जाए, तब आप इसमें अपना राइस डाल दीजिए। सो मेरे पिछले वीडियो में मैंने आपको एक्सप्लेन किया था राइस के बारे में और उसके कुकिंग मेथड्स के बारे में, जो मैंने 2 प्रकार का बताया था, एक ब्रेन मेथड और एक ऑब्जर्प्शन मेथड। सो आज हम ऑब्जर्प्शन मेथड के थ्रू ये राइस को कुक करेंगे। आप देख सकते हैं जो मेरा राइस है वो ऑलमोस्ट कुक होने में आ गया है। तो मैं जो अपना कोफ्ते का जो करी है उसमें थोड़ा और पानी डाल के इसका कंसिस्टेंसी प्रेजेंटेशन के पहले मैं इसको सेट कर लूँगा। एक बात ध्यान रखिए, जब भी आप अपना कोई भी करी बनाते हैं, कोई भी स्पाइसी करी बनाते हैं, तो उससे हमेशा फ्यू ड्रॉप ऑफ लेमन से फिनिश कीजिए, ताकि उसके जो स्पाइसीनेस है वो थोड़ा सेटल डाउन हो जाए। जो मेरा राइस है मैंने उसे एक कटोरे में लिया है ताकि मैं इसे मोल्ड कर सकूँ अपने प्लेट में। और जो हमारा कोफ्ता करी है हम इसे थोड़ा इस प्रकार रखेंगे और प्रेजेंटेशन के लिए थोड़ा सा कोरिएंडर लीव्स, फ्यू स्लाइस ऑफ लेमन। ये लीजिए, तैयार है मेरा हैदराबादी स्टाइल मटन कोफ्ता करी और बगारा राइस।